सो हे एंड व्हाट्सअप गाइस, जिससे के लिए यू वॉचिंग टेक एडमायर। सो गाइस, अगर आपको बजट है 40,000 रुपीज़ और आप जो कि 40,000 रुपीज़ में एक फुल सेटअप गेमिंग पीसी बिल्ड करना चाहते हैं तो यार इस वीडियो को देखते रहिए। आज की इस वीडियो में मैं आपको जो कि बेस्ट कंपनी सजेस्ट करूँगा अंडर बजट ऑफ 40,000 रुपीज़। और इस वीडियो में मैं आपको जो कि गेमिंग मॉनिटर, कीबोर्ड एंड माउस भी जो कि सजेस्ट करूँगा। तो वीडियो को देखते रहिए। चैनल पर नया चाहूँ जो कि सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो अगर पसंद है वीडियो को लाइक करो मत जाना। ठीक है, वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। तो इस प्रोसेसर के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी जो कि एपी का यूज़ किया गाइस, बिकॉज यार यहाँ पे मार्केट में आपको कहीं पे भी जो कि ग्राफिक कार्ड्स अवेलेबल नहीं है। अगर आप जो कि ग्राफिक कार्ड के आने तक जो कि वेट कर सकते हैं तो यार आप जो कि वेट करना नहीं यार। अगर आपको जो कि अर्जेंटली पीसी बिल्ड करना है तो यार आप जो कि एपी के साथ बिल्ड कर सकते हैं इस वाले पीसी को। सो इस वाले पीसी में जो कि AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 3 3200G जो कि है प्रोसेसर का यूज़ किया गया, जिसमें आपको जो कि 4 कोर्स एंड 4 थ्रेड्स देखने को मिलते हैं। 3.6 GHz की आपको यहाँ पे जो कि बेस क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 4 GHz की यहाँ पे आपको जो कि बूस्ट क्लॉक फ्रीक्वेंसी देखने को मिलती है। 6 MB की आपको जो कैश मेमोरी देखने को मिलती है। 65 वॉट की आपको यहाँ पे जो कि TDP देखने को मिल जाती है। और गाइस ये वाला जो कि बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है गाइस। आपको जो कि GTA 5 जैसे गेम को जो कि लो टू मीडियम सेटिंग्स 1080p में आपको जो कि 60 FPS तक आराम से वाला जो कि प्रोसेसर आप जो कि ये प्रोवाइड कर देगा। आप जो कि अच्छी खासी इस वाले जो कि प्रोसेसर पे AAA टाइटल वाले गेम्स को प्ले कर सकते हैं। वेगा 8 के आपको जो कि इसमें ग्राफिक्स देखने को मिल जाएंगे जो कि यार कैपेबल है आपको अच्छी खासी गेमिंग करवाने के लिए। और गाइस आप जो कि 1080p लेवल की आप जो कि वीडियो एडिटिंग भी इस वाले जो कि प्रोसेसर पे कर सकते हैं। गाइस प्राइस के बारे में बात करूँ तो गाइस 10,200 रुपीज़ में आपको ये वाला प्रोसेसर देखने को मिल रहा है। आपको जो कि बढ़िया वैल्यू ये वाला जो कि प्रोसेसर ऑफर कर देगा। अगर आप परचेज करना चाहते हैं यार बेस्ट बाय लिंक आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन से जो कि इस वाले प्रोसेसर को जो कि परचेज कर सकते हैं। मदरबोर्ड के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में जो कि गीगाबाइट की तरफ से आने वाला GA8320MS2H जो कि मदरबोर्ड का यूज़ किया गया। नो गाइस ये एक A320 मदरबोर्ड है गाइस। इस वाले मदरबोर्ड में आपको जो कि 2 DDR4 रैम स्लॉट देखने को मिल जाएंगे और साथ ही में AM4 सॉकेट पे बेस्ड आपको जो कि मदरबोर्ड देखने को मिलता है। NVMe M.2 SSD का स्लॉट इस वाले जो कि मदरबोर्ड में देखने को मिलता है गाइस। बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है। बजट कैटेगरी में बहुत ही बढ़िया आपको जो कि वाला मदरबोर्ड वैल्यू ऑफर कर देगा। और गाइस अगर आप इन फ्यूचर जो कि ग्राफिक कार्ड वगैरह बढ़ाना चाहते हैं तो गाइस आप जो कि है इस वाले मदरबोर्ड पे जो कि ग्राफिक कार्ड को भी जो कि इंस्टॉल कर सकते हैं। कोई भी आपको जो कि दिक्कत वाली बात नहीं होगी। अगर आप जो कि Ryzen 5 पे जो कि शिफ्ट होना चाहते हैं तो यार आप जो कि आराम से अपग्रेड कर सकते हैं इस वाले मदरबोर्ड पे। प्राइस की बारे में बात करूँ तो गाइस 4,400 रुपीज़ में आपको वाला मदरबोर्ड देखने को मिलेगा। बहुत ही बढ़िया मदरबोर्ड है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप जो मदरबोर्ड को परचेस कर सकते हैं। रैम के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी में जो कि एडाटा की तरफ से वाली XPG Gamma XD30 जो कि रैम का यूज़ किया है गाइस। नो गाइस आपको ये जो कि 3000 मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक रैम देखने को मिल जाएगी गाइस। 8GB की रैम भी जो कि अच्छी खासी गेमिंग करवाने के लिए मोर देन इनफ है। अगर आप जो कि एक और 8GB की रैम यूज़ करना चाहते हैं तो गाइस आप जो कि एक और रैम को जो कि इस वाले बिल्ड में यूज़ कर सकते हैं। नो गाइस 8GB की रैम की प्राइस की बात करूँ तो गाइस 3,800 रुपीज़ में आपको जो कि रैम देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप जाके रैम को भी परचेस कर सकते हैं। स्टोरेज के बारे में बात करूँ तो गाइस इस वाले पीसी में जो कि SSD का यूज़ किया गया है। वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 240GB के आप जो कि SSD का यूज़ कर सकते हैं गाइस। इस वाले मदरबोर्ड में हमें जो कि M.2 का स्लॉट देखने को मिल रहा है तो यार आप जो कि M.2 SSD का यूज़ कर लेना। नो गाइस हमने जो कि वेस्टर्न डिजिटल की तरफ से 240GB की M.2 SSD का यूज़ किया गाइस। नो गाइस SSD का यूज़ करना मस्ट है, जिससे कि आप जो कि पीसी की लाइफ परफॉर्मेंस बढ़ जाएगी गाइस। और गाइस आपकी पीसी की जो कि लाइफ स्पैन भी बढ़ जाएगी। 3,000 रुपीज़ में आपको जो कि SSD देखने को मिल जाएगी। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि ये SSD को परचेस कर सकते हैं। हार्ड्स के बारे में बात करूँ गाइस इस वाले पीसी में जो कि है सीगेट की तरफ से आने वाला बैराकोडा 1 TB का हार्ड डिस्क का यूज़ किया गया। नो गाइस 7,200 RPM पे क्लॉक मुझे कि ये वाला हार्ड डिस्क देखने को मिलता है। 1 TB का हार्ड डिस्क भी मोर देन इनफ है। 3,200 रुपीज़ में मुझे हार्ड डिस्क देखने को मिल जाएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप जाके मुझे हार्ड डिस्क को परचेस कर सकते हैं। पावर सप्लाई यूनिट के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में जो कि एंटी की तरफ से वाला VP450P प्लस जो कि पावर सप्लाई का यूज़ किया गया। नो गाइस ये आपको 450 वाट का जो कि पावर सप्लाई देखने को मिलता है। 80+ सर्टिफिकेशन के साथ आपको जो कि वाला पावर सप्लाई देखने को मिलता है गाइस। बहुत ही बढ़िया पावर सप्लाई गाइस। अच्छी खासी ब्रांड की तरफ से आता है। अच्छी खासी आपको जो कि पावर जो कि प्रोवाइड करता है गाइस। नो गाइस 2,580 रुपीज़ में जो कि वाला पावर सप्लाई देखने को मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी गाइस। आप जो कि इस वाले पावर सप्लाई को परचेस कर सकते हैं। कैमरे के बारे में बात करूँ गाइस इस वाले पीसी में जो कि एंटी स्पोर्ट की तरफ से वाला ICE200TG कैमरे का यूज़ किया गया। नो इस वाले कैमरे में आपको जो कि टेम्पर्ड ग्लास देखने को मिल जाता है। PSU श्रोड देखने को मिलता है गाइस।
120 mm का रियर में आपको जो कि RGB फैन प्री इंस्टॉल देखने को मिलता है। अगर आप इन फ्यूचर जो कि फैंस वगैरह इस वाले कैबिनेट में बटाना चाहते हैं तो आप जो कि बटा सकते हैं। फ्रंट में आपको जो कि 2 RGB स्ट्रिप्स देखने को मिल रही हैं जो कि यार आपके कैबिनेट को लुक को एनहांस कर देते हैं। बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है गाइस। मिड टावर, मिनी ATX, माइक्रो ATX सारे मदरबोर्ड्स को आप जो कि इस वाले कैबिनेट में यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया कैबिनेट है। 3000 रुपीज़ में मुझे कैबिनेट देखने को मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जो कि कैबिनेट को परचेज कर सकते हैं। मॉनिटर के बारे में बात करूँ तो इस वाले पीसी में जो कि है एसर की तरफ से नाइट्रो 21.5 इंचेस का जो कि मॉनिटर का यूज़ किया गया है। मॉडल नंबर के बारे में बात करूँ तो QG221Q जो कि इस वाले मॉनिटर का मॉडल नंबर है। गाइस ये आपको जो कि VA पैनल के साथ आता है ये वाला मॉनिटर। कोई भी यहाँ पे आपको जो कि IPS डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती। VA पैनल आपको जो कि इस वाले मॉनिटर में देखने को मिलता है। 1080p लेवल का आपको जो कि मॉनिटर देखने को मिलता है। 1 मिलीसेकंड का आपको जो कि रिस्पॉन्स टाइम इस वाले मॉनिटर में देखने को मिलता है। 75 हर्ट्ज की आपको जो कि रिफ्रेश रेट देखने को मिलती है। साथ ही में आपको जो कि AMD FreeSync जो कि सपोर्ट देखने को मिलता है। पोर्ट्स के बारे में बात करूँगा इसमें आपको जो कि एक VGA पोर्ट और 2 HDMI पोर्ट इस वाले जो कि मॉनिटर में देखने को मिलते हैं। बहुत ही बढ़िया मॉनिटर रहेगा। जिस प्राइस पॉइंट पे आपको जो कि वाला मॉनिटर देखने को मिल रहा है बहुत ही बढ़िया आपको जो कि वैल्यू ऑफर करेगा। 7700 रुपीज़ में आपको जो कि वाला मॉनिटर देखने को मिल रहा है। अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप जो कि दूसरे ब्रांड के साथ भी जा सकते हैं। लिंक आपको जो कि इस वाले मॉनिटर की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो के बारे में बात करूँगा इस वाले पीसी में मुझे कि Zebronic की तरफ से Z ट्रांसफॉर्मर कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो का यूज़ किया गया है। यहाँ पे आपको जो कि RGB गेमिंग कीबोर्ड एंड माउस देखने को मिलता है। 6 बटन आपको जो कि माउस में देखने को मिलते हैं। 104 केस का आपको जो कि कीबोर्ड देखने को मिलता है। बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो है। ब्रेडेड केबल के साथ आते हैं। 1.5 मीटर आपको जो कि केबल दोनों ही कीबोर्ड एंड माउस में देखने को मिलती है। ब्रेडेड केबल आपको जो कि USB ब्रेडेड केबल देखने को मिलती है। बहुत ही बढ़िया कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो है। 1300 रुपीज़ में कुछ वाला कॉम्बो देखने को मिल जाएगा। बहुत ही बढ़िया कॉम्बो है। अगर आप जो कि कोई और जो कि कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो परचेस करना चाहते हैं तो यार एक और दो मैं जो कि कीबोर्ड एंड माउस कॉम्बो डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा। कोई भी आप जो कि कॉम्बो परचेस कर सकते हैं। सारे लिंक्स आपको जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। सो गाइस ये कुछ था हमारा पीसी बिल्ड गाइस। अराउंड 40,000 रुपीज़ में आपको जो कि टोटली पीसी जो कि बिल्ड हो जाएगा गाइस विद गेमिंग मॉनिटर एंड कीबोर्ड एंड माउस। नो गाइस सारे कंपोनेंट्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप इस वाले पीसी को बिल्ड करना चाहते हो तो यार सारी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप जाकर इस वाले पीसी को बिल्ड कर सकते हैं। सो गाइस इस वाले वीडियो में बस इतना रखते हैं एंड आई होप सो कि आपको वीडियो पसंद आई। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे अगर आप नए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना गाइस। और गाइस मिलता हूँ उसकी नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, गुड बाय।